तो यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब दोस्तों। इस वीडियो में मेरे बाल शायद बहुत बड़े हो गए, चल कोई बात नहीं। तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं नेचर बॉडी। तो दोस्तों आज का टॉपिक जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। तो दोस्तों बिना बात करते हुए चलते हैं टॉपिक की ओर। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन तो दबाना ना ही भूलिएगा। तो चलते हैं वीडियो की। अगर मैं वीडियो बढ़िया लगे प्लीज़ एक लाइक ठोक दीजिएगा। चलते हैं। चलिए दोस्तों हम आ गए वीडियो को। लेट्स 3 2 1 गो।